पूरी पहुंच गई है और हम जाने वाले हैं और साथ में हम जाने ही वाले थे, अब लाइट चली गई और पर मेरा भाई इधर बहुत सो गया है, तो फिर चलते हैं। और आज हम हमारे काका के साथ जा रहे हैं। पहले हम पाचोरा को जाएंगे, फिर हम मुंबई से पाचोरा से हम ट्रेन में जाएंगे मुंबई तक, फिर हम फिर से एक और ट्रेन में जाएंगे, फिर हम पहुंचेंगे हरिद्वार और वो कल का दिन है। अरे मैं बोल रहा हूँ। तब हम गाड़ी में थे और हम कब से के बैठे थे और हम आए थे 8:06 पर आए थे और अब बजे 9:06 और हमारी ट्रेन 12 बजे बहुत लेट, टू लेट।